हेलो फ्रेंड्स, जय माता दी। वेलकम टू डे 4 ऑफ 9 डेज 9 रेसिपीज। आज मैं बनाने वाली हूँ आलू जीरा की सब्जी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मैंने कढ़ाई में ऑयल ले लिया है और उसके अंदर हींग पाउडर, जीरा और ग्रीन चिलीज को फाइनली चॉप करके डालकर उसको अच्छे से सौते कर लिया है। फिर इसके अंदर मैंने ऐड किया है बॉइल्ड पोटैटोज को। अगर आप चाहें तो बॉइल्ड पोटैटोज की जगह नॉर्मल भी ले सकते हैं, कच्चे, लेकिन आपको उसको ज़्यादा पकाना पड़ेगा सॉफ्ट करने के लिए। तो मैं तो बॉइल्ड का यूज़ किया है। इसके अंदर मिनिमम से मसाले जैसे कि सॉल्ट, रेड चिली पाउडर और टर्मरिक डालकर अच्छे से मिक्स करने के बाद उसको कवर कर दिया है। और ये सच्चे में बहुत टेस्टी बने थे जब टर्न आउट